ऐसे लगा। ये है थानोस ज़ीरो अटैक मास्क फिगर। इस बॉक्स में टोटल 4 पीस अवेलेबल है। सबसे पहले ये थानोस का मास्क है, दूसरे नंबर पे थानोस का ग्लव्स है, तीसरा ये मशीन है और चौथा ये थानोस का स्टैचू है। ये मेरे ड्राज स्टोर पे दस्तयाब है। आप इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद लिंक पर क्लिक करके इसको मेरे ड्राज स्टोर से बाय कर सकते हैं। तो चलिए इस बॉक्स को अनबॉक्स करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रोहेल याकूब है और आप देख रहे हैं मेरा चैनल इलेक्ट्राज। मेरे साथ हमज़ा मौजूद है। यह आपको ये तमाम चीज़ें टेस्ट करके और पहन के दिखाएगा। ऐसे लगा। उम्मीद है कि आपको आज की मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आने की सूरत में इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं इसी तरह की बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।